कहानी एक मेहनती चियूंटी और साहसत टिड्डी। गर्मियों के दिन थे। एक नन्ही चियूंटी दिन भर दाने जमा करती, सूरज की धूप में भी वो मेहनत करती रहती। दूसरी तरफ एक टिड्डी हर वक्त खेलता, गाता और मज़े करता। टिड्डी चियूंटी से कहता, इतनी मेहनत किए, आराम करो, खुश रहो। चियूंटी मुस्करा कर कहती, सर्दियाँ आने वाली हैं, अभी काम का वक्त है। महीने गुजर गए, सर्दियाँ आ गईं, हर तरफ बर्फ पड़ गई। टिड्डी के पास खाने को कुछ ना था। वो ठिठर कर चियूंटी के घर गया। चियूंटी ने इसे खाना दिया, लेकिन नरमी से कहा, अगर तुम गर्मियों में मेहनत करते तो आज तुम भी आराम से होते। जो वक्त पर काम करता है वही मुश्किल वक्त में सुकून पाता है।